जावा स्पैरो या जावा फिंचिस की ब्रीडिंग में आपने एक चीज़ का खास ख्याल रखना है कि जब इनके बच्चे मटकियों से बाहर आ जाएं, जब ये मटकियों के ऊपर या नीचे कूद जाएं, तो उस कंडीशन में आपने नेस्टिंग जो है वो फौरी तौर पे चेंज कर देनी है। हर क्लच के बाद इनकी नेस्टिंग चेंज किया करें, वरना इनकी नेस्टिंग के नीचे जो है वो कीड़े वगैरह पड़ जाते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चे जो है वो ऊपर निकल के बैठ गए हैं और पेयर जो है वो दोबारा तैयारी पकड़ रहा है अंडे देने की। सेकेंड चीज़, जब इनके बच्चे बाहर आ रहे हैं तो आपने इनके मिक्स फीड के अंदर थोड़ी सी बारीक कंगनी का इस्तेमाल करना है। बारीक कंगनी इनको मिला के दाने देना है ताकि बच्चे आसानी से खाना शुरू कर सकें। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें।